السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. जी पढ़े पढ़े आप بسم الله الرحمن الرحيم باب النية في الوضوء عن عمر بن الخطاب رضي الله عنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إنما الأعمال بالنية وإنما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله وإلى رسوله فهجرته إلى الله وإلى رسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فأجرته إلى ما هاجر إليه. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد باب النية في الوضوء وضوء میں نیت کے بارے میں وضو میں نیت کے بارے میں جو حدیث امام نسائی اس میں لایا وہ حدیث انتہائی آسان اور واضح ہے، بہت مشہور اور معروف حدیث ہے. انما الاعمال بالنیۃ، صحیح بخاری کی حدیث میں الفاظ ہے انما الاعمال بالنیات جمع کے ساتھ، اور صحیح بخاری میں ہی دوسرے مقام پہ واحد کے جو یہ والے لفظ ہیں یہ بھی موجود ہیں انما الاعمال بالنیہ. تو حدیث تو معروف ہے. وضو میں نیت کے تعلق سے امام نسائی نے اس حدیث سے استدلال کیا ہے اور یہ ثابت کیا ہے کہ وضو میں نیت ضروری ہے، وضو میں نیت کرنا ضروری ہے. اس حوالے سے علماء کا اور فقہا کا ایک اختلاف ہے. اکثر اور جمہور علماء، اگر ہم ائمہ اربعہ کی بات کریں تو امام شافعی، امام احمد بن حنبل اور امام مالک، ٹھیک ہے، ترتیب سے امام مالک، امام شافعی، امام احمد، ان تینوں کا ماننا یہ ہے کہ وضو میں نیت شرط ہے. وضو میں نیت شرط ہے، جو کہ صحیح موقف ہے. اور اکثر علماء کا یہی کہنا ہے کہ وضو میں نیت شرط ہے، نیت ضروری ہے. دوسرا موقف ہے جو امام ابو حنیفہ نے اپنایا ہے، وہ یہ ہے کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ وضو میں نیت شرط نہیں ہے، نیت ضروری نہیں ہے. کتنے موقف ہو گئے؟ دو ہو گئے. پہلا موقف جمہور کا، انہوں نے کیا کہا تھا کہ نیت شرط ہے، ضروری ہے. دوسرا موقف امام ابو حنیفہ کا، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ نیت شرط اور ضروری نہیں ہے. سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس اختلاف کی وجہ کیا ہے. یہ اختلاف جو بنایا جا رہا ہے، جو پیدا ہوا ہے، اس اختلاف کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ امام ابو حنیفہ نے وضو کو مستقل عبادت قرار نہیں دیا. وضو کو مستقل عبادت قرار نہیں دیا، بلکہ اس کو عبادت کی طرف محض ایک وسیلہ بنایا ہے. اصل عبادت کیا ہے؟ نماز. اصل عبادت ہے نماز پڑھنا. تو وضو امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ مستقل عبادت نہیں ہے، بلکہ ایک طہارت ہے اور ایک وسیلہ ہے اصل عبادت کی طرف. تو جب اصل عبادت نہیں ہے بلکہ محض ایک طہارت اور ایک وسیلہ ہے، جب بات یہ ہے تو مطلب وہاں پر وضو شرط نہیں ہوگی. مثال کے طور پہ جب آپ طہارت حاصل کرتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی آپ نہاتے ہیں روزانہ، آپ نہاتے ہیں،
तो आप आपकी नियत क्या होती है कि एक तहारत हासिल करना, कि मैं थोड़ा पाक साफ हो जाऊं, साफ सुथरा हो जाऊं, खुशबू इस्तेमाल करते हैं। आप जब तहारत के लिए नहाते हैं या खुशबू इस्तेमाल करते हैं, जो भी इस तरह का अमल करते हैं, क्या आपकी उसमें कोई नियत होती है? कोई नियत नहीं होती। बिल्कुल इसी तरह वुजू भी तहारत है, तो उसमें नियत की शर्त लगाना ये सही नहीं है, इमाम अबू हनीफा का कहना है। ये बात समझ आई है कि उन्होंने वुजू को महज एक तहारत और एक इबादत की तरफ एक वसीला बनाया है। तो जब मुस्तकिल इबादत नहीं है तो इसीलिए उसके लिए नियत भी जरूरी नहीं होगी। ठीक है, तो ये जो बात हमने आपको बताई है ना, ये उस इख्तिलाफ की मेन वजह है। जिन उलमा ने वुजू को मुस्तकिल इबादत करार नहीं दिया बल्कि सिर्फ एक वसीला बनाया है, उन्होंने नियत को शर्त नहीं बनाया। और जिन्होंने वुजू को मुस्तकिल इबादत करार दी है, तहारत तो है ही है लेकिन साथ साथ वो इबादत भी है, तो जिन्होंने इबादत करार दिया है उन्होंने वुजू में नियत को शर्त करार दिया है। ठीक है, क्योंकि इबादत में नियत जरूरी होती है। कोई गुसल की नियत सुन्नत के तौर पर करे, गुसल की वैसे भी बात तो नहीं हो रही लेकिन चूंकि इसका ताल्लुक उससे इस तरह बनता है कि गुसल भी एक तहारत है, तो उस गुसल में भी यानी उलमा ने यही बात रखी है कि गुसल में भी आपकी नियत ये होती है कि आप उसके जरिए नमाज पढ़ने के काबिल हो जाएंगे, जो गुसल जनाबत है कि आप उसके जरिए नमाज पढ़ने के काबिल हो जाएंगे। तो हो ना हो हर इंसान की नियत में बात शामिल होती है गुसल करते हुए, कि वो गुसल कर ही इसलिए रहा होता है कि वो उसको तहारत हासिल हो जाए और वो नमाज पढ़ने के काबिल हो जाए। अच्छा, जो बात हो रही है अभी हमारी, वो आपको जो इख्तिलाफ है दो तरफ और जो उस इख्तिलाफ की मेन वजह है, असल वजह है, वो भी आपको समझ आ गई है। तो इस हवाले से जो बेहतर मौकफ है, बेहतर बात है, वो क्या हुई? जमहूर वाली। कौन सी? के वुजू में भी नियत जरूरी है क्योंकि वुजू को भी शरीयत ने बतौर इबादत लिया है। जब हम वुजू करते हैं तो शरीयत ने उसमें गुनाहों की मुआफी का मामला रखा है या नहीं? रखा है ना। तो माना क्या है कि एक इबादत आप कर रहे हैं, अल्लाह का एक हुक्म बजा ला रहे हैं, तो उसमें आप अल्लाह के रसूल की हदीस है कि जब चेहरा धोते हैं तो चेहरे के गुनाह झड़ जाते हैं, हाथ धोते हैं हाथों के गुनाह झड़ जाते हैं, इस तरह मुकम्मल। तो माना ये एक इबादत है, जब इबादत है तो उसमें नियत जरूरी है। और सबसे बड़ी दलील जो इमाम नसाई ने ये बाब वाली हदीस जिक्र की है वो यही है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, और इस हदीस के मुताबिक इन्नमल अमालु बिन्निया, ये तमाम अमाल नियत के साथ मुताल्लिक हैं। नियत के साथ जो भी आपने अमल करना है उसके लिए यानी इबादत, उसके लिए आपको नियत करना जरूरी है। ऐसे तो नहीं हो सकता ना कि आपने नमाज पढ़नी है जोहर की और आपकी नियत क्या हो कि आप ये असर की नमाज पढ़ रहे हैं, तो क्या वो जोहर अदा हो जाएगी? नहीं, क्योंकि आपकी नियत ही दुरुस्त नहीं है। तो नियत उसी अमल के मुताल्लिक होना जरूरी है। बिल्कुल यही बात, जब आप वुजू कर रहे हैं तो उस वुजू में भी आपकी नियत होना जरूरी है। नियत क्या होती है, मतलब यानी नियत के लिए क्या जरूरी चीज है? कि नियत बस एक दिल का अमल है, दिल की एक कैफियत है। वो कैफियत क्या है कि आप वुजू करते हुए महज तहारत वाला माना नहीं रखते कि बस मुझे तहारत हासिल हो रही है या मैं पाक साफ हो रहा हूं, सिर्फ आपकी ये नियत नहीं होती, बल्कि वुजू में आपकी नियत ये होती है कि आपने वुजू करके क्या करना है? नमाज पढ़नी है, आप नमाज पढ़ने के काबिल हो जाएंगे, ये नियत रखना इंसान की जरूरी है। और ला महाला जो भी इंसान वुजू करता है ये नियत उसके दिल में मौजूद होती है, तो एक आदत है उसकी कि वो उसकी वुजू करने की वजह ही है। वुजू क्यों कर रहा है? वो जाहिर है उसने नमाज पढ़नी है ना, नमाज पढ़ने के अपने आप को काबिल बनाने के लिए वो वुजू कर रहा है। बाकी रही वो बात कि जी नियत जो है वो जुबान से की जाए या दिल से, तो इसमें क्या बेहतर है? दिल, क्योंकि नियत कहते ही अमल कल्ब को है, दिल के फेल को।
जुबान से नियत नहीं होती कि मैं वुजू कर रहा हूँ, पानी जो है वो ठंडा है और टूटी पीतल की है, मुंह मेरा फलां तरफ है, इशा के लिए वुजू कर रहा हूँ, ये सब फरसूदा बातें हैं, इसका शरीयत से कोई ताल्लुक नहीं है और ना ही ये अल्फाज किसी भी हदीस में या किसी सहाबी के फतवे में कहीं भी नहीं आए। सही है, कोई भी नियत आप ले लें, सारी नियतें अमल कल्ब की हैं। हज की जो आप नियत करते हैं ना, हज की नियत, उसमें अल्लाह के रसूल की जो नियत है वो कौली है, ठीक है, उसमें आपने फरमाया लब्बई का हजन व उमरतन, अगर हज और उम्र दोनों कर रहे हैं अगर, और अगर सिर्फ उम्र कर रहे हैं तो लब्बई का उमरतन, या सिर्फ हज कर रहे हैं तो लब्बई का हजतन, ठीक है। तो ये कहना सिर्फ हज के मौके पर ये कहना और इस नियत में ये अल्फाज का शामिल होना, ये इस बात की दलील है कि जुबानी नियत सिर्फ एक अमल के साथ है जो शरीयत ने बताई है, हज और उमरा। सही है, जब वहां पर यह कहा जा रहा है तो मतलब इस बात का यह है कि और कहीं पर भी जुबानी नियत अल्लाह के रसूल ने नहीं की, तो जब की ही नहीं है तो माना वो सारी नियतें कल्ब की नियत है, अमल कल्ब है वो। अहमा की तरतीब मालिक शाफी अहमद जी, हाँ बिल्कुल, वजू से पहले बिस्मिल्लाह का बाप भी आगे आ जाएगा। यानी उसका खुलासा भी यही है कि वजू से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना भी एक जरूरी चीज है, पढ़ना चाहिए। हदीस से ताल्लुक नहीं है, शरीयत और शरईयत में क्या फर्क है? भाई लिखने के तौर पे है, वैसे कोई फर्क नहीं है, शरीयत भी लिखा जाता है और अरबी में ज्यादातर इसको शरईया यानी आइन जो है वो या से पहले आता है, बाकी इसको दोनों तरह लिखा जाता है, कोई फर्क नहीं है इसमें। अगर खास तौर पर सोचे बैक ऑफ द माइंड नहीं, लेकिन यही हो, कोई खास तौर पर सोचे तो सिर्फ सोचने की हद तक ठीक है, बाकी जुबानी नीयत ना हो। और यानी इंसान बस औकात ये समझता है कि उसकी नीयत नहीं है, वो अक्सर वजू कर जाता है और बाद में सोचते मेरी तो नीयत ही नहीं थी, तो वो बात सही नहीं है। इंसान का वजू करना ही इस बात की दलील होती है कि वो उसके अंदर एक नीयत है नमाज पढ़ने की। जैसे मिसाल के तौर पर आप जो फर्जी रोजा रखते हैं रमजान का, उसके लिए अल्लाह के रसूल की हदीस है ना कि जिसने सहरी से पहले नीयत नहीं की तो उसके लिए वो रोजा नहीं होगा। तो अब यहाँ पे नियत का क्या मतलब है कि आपके बस दिल में ख्याल आ जाए कि आपने सुबह रोजा रखना, यही नियत है, आप उठे सहरी के लिए, यही आपकी नियत है, आप सहरी कर रहे हैं, ये सब आपकी ये एक नियत की ही कैफियत है। तो बहरहाल ये नियत वाला मामला जो इसमें इख्तलाफ है, उसमें बेहतर बात भी यही है कि नियत वुजू में शर्त है, और इसीलिए इमाम नसाई ने ये बाब कायम किया और हदीस लाए हैं अन उमर इब्न अल खत्ताब रदी अल्लाह अन्हु, उमर इब्न खत्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انما الاعمال بالنيه واحد, बेशक इनमा का माना होता है बेशक, सिवाय इसके नहीं, यानी जब माना हम करते हैं ना सिवाय इसके नहीं, तो इसका मतलब ये होता है कि सिवाय इसके नहीं सिर्फ यही बात है और कोई बात नहीं है, बड़ा एक ताकीदी जुमला होता है इनमा, सिवाय इसके नहीं, अल अमालु तमाम अमाल बिन नियति मुतालिक है नियत के साथ, मुतालिक है नियत के साथ, ये जो बिन निया आप देख रहे हैं बाहर फिजर है, इसका ये मजरूर है, और आप ही बार बार सुनते रहते हैं कि जार मजरूर हमेशा मुतालिक होते हैं किसी ना किसी फेल के, शुबा फेल के, या तो वो फेल या शुबा फेल मौजूद होगा या महजूब होगा, यहां पर मौजूद नहीं है, ठीक है, तो इसलिए आप कुछ भी निकाल सकते हैं, हमने जो तर्जुमा किया है उसके मुतालिक क्या बनेगा इन्नमल अमालू, जी क्या बनेगा इन्नमल अमालू यतअल्लकु बिन्निया, अमाल मुतालिक है नियत के साथ, मुतालिक होते हैं नियत के साथ, यानी कोई भी आप माना निकाल सकते हैं, कोई भी लफ्ज निकाल सकते हैं, इन्नमल अमालू तुअतबरु बिन्निया, तमाम अमाल का एतबार किया जाता है नियत के साथ, ठीक है, और बाज ने कहा इन्नमल अमालू तसिहु बिन्निया, तमाम अमाल सही होते हैं नियत के साथ। तो ये आप मुख्तलिफ
मानी के एतबार से जो आप यानी मुतालिक उसका महजूफ जो निकालते हैं ये सब सही है, कोई भी आप निकाल सकते हैं। तसिहु भी ठीक है, इन्नमल अमालु तसिहु बिन्निया, या इन्नमल अमालु तुअतबरु बिन्निया, या इन्नमल अमालु जो पहले आपको बताया था इन्नमल अमालु तताअल्लकु बिन्निया, मुतालिक होते हैं नीयत के साथ। इन्नमल अमालु मकबूलतुन मुअन्नस के साथ, क्योंकि अमाल जमा मुकस्सर है लिहाजा उसकी जो खबर आ रही है वो भी मुअन्नस होगी, क्योंकि जमा मुकस्सर वाहिद मुअन्नस के हुक्म में होता है। रकत में फिर याद आया कजा बाकी है तो फिर फजर सोचे। इस बार मुझे समझ नहीं आया, और वैसे ही मेरा नहीं ख्याल कि ये वजू से मुतालिक भी है या नहीं। महजूफ फेल है जी हाँ। तो इन्नमल अमालु बिन्नियति, तमाम अमाल मुतालिक हैं नियत के साथ। वह इन्नमा, और सिवाय इसके नहीं, लिम्रे इम्मा नवा, हर शख्स के लिए वही है जिसने उसकी नियत की, जिसकी उसने नियत की, इस तरह करें, हर शख्स के लिए वही है जिसकी उसने नियत की है। हम ये कह सकते हैं कि इमाम अबू हनीफा के नजदीक वुजू कोई अमल नहीं क्योंकि अमाल की बात हो रही है हदीस में, ये नहीं कहना कि इमाम अबू हनीफा के नजदीक वुजू कोई अमल नहीं है, ऐसे तो किसी ने नहीं कहा। सिर्फ इस बात में इख्तलाफ है कि वुजू महज तहारत है या तहारत के साथ साथ इबादत भी है, ये इख्तलाफ है। तो इमाम अबू हनीफा का ये कहना है कि महज तहारत है, ठीक है, तो ये कहना है। यानी जोहर पढ़ना सोची थी लेकिन फजर की कज़ा बाकी थी तो फजर पढ़ सकते हैं जी हाँ। वो तो आपकी वो भी एक नियत के मायने में ही है ना कि आपने फजर पढ़नी है और इमाम जो पढ़ रहा है वो जोहर पढ़ रहा है तो आप उसके साथ शामिल हो जाएं फजर की नियत से, तो वो एक अलग मायना है, वो भी आपका यानी एक आपकी आपकी ही नीयत के ताल्लुक से है कि आपकी नीयत जो है वो जो आपकी नीयत होगी आपकी वो नमाज अदा हो जाएगी। हाँ तर्जुमा मैं कर रहा हूँ रिपीट, इन्नमल अमालु बिन्निया, सिवाय इसके नहीं तमाम अमाल मुतालिक हैं नियत के साथ। व इन्नमा लिम्री इम्मा नवा, और सिवाय इसके नहीं, हर शख्स के लिए वही है जिसकी उसने नियत की। नवा का माना होता है नियत करना, नवा यन्वी नियत करना, ठीक है। अन्निया मस्दर है, नियत मस्दर है और इसका फेल आता है नवा, फेल माजी नवा। लिम्री इन हर शख्स के लिए, इम्री इन जो है वो किसे कहते हैं, एक शख्स को, एक मर्द को, और इसी की मानस आती है क्या, इम्रातुन। लिम्र इन हर शख्स के लिए मानवा वही है जिसकी उसने नियत की। अब अल्लाह के रसूल ने आगे इस नियत वाले मामले को मिसाल से बयान किया, मिसाल कह दी, फमन कानत हिजरतुहु इलल्लाही व रसूलिही, बस जिसकी हिजरत हो इलल्लाही व रसूलिही अल्लाह और उसके रसूल की तरफ, फहिजरतुहु इलल्लाही व रसूलिही, तो बस उसकी हिजरत अल्लाह और उसके रसूल की तरफ ही है। यानी उसकी नीयत क्या है हिजरत से, कि वो उस हिजरत के जरिए अल्लाह और उसके रसूल की रजा चाहता है कि अल्लाह और उसके रसूल राजी हो जाएं, उसकी ये नीयत है। तो उसको उसकी ये नीयत का सिला मिलेगा और वाक्यतन अल्लाह और उसके रसूल की उसको रजा हासिल होगी, क्योंकि उसकी नीयत यही थी, उसकी नीयत कोई दुनियावी हुसूल नहीं था बल्कि अल्लाह और उसके रसूल की रजा थी।
फमन कानत हिजरतुहू इलल्लाही, पस जिस शख्स की हिजरत हो अल्लाह और उसके रसूल की तरफ, फहिजरतुहू इलल्लाही व रसूलिही, तो उसकी हिजरत अल्लाह और उसके रसूल की तरफ ही है। इसका मतलब क्या हुआ कि उसकी नीयत ये है तो उसको उसी नीयत का सिला मिलेगा। वमन कानत हिजरतुहू इला दुनिया, और जिसकी हिजरत हो दुनिया की तरफ, ठीक है, दुनिया के हुसूल की तरफ, दुनियावी फायदे के लिए, युसीबुहा, वो उसे पाले, यानी इसका तो पूरा तर्जुमा इस तरह बनेगा, वमन कानत हिजरतुहू इला दुनिया युसीबुहा, और जिसकी हिजरत हो दुनिया की तरफ के उसे उस दुनिया को पा ले, उसको हासिल कर ले, उसको पहुंच जाए, अविम्रअतिन, या किसी औरत की तरफ, या किसी औरत की तरफ, यनकिहुहा, कि वो उससे निकाह कर ले, उससे शादी कर ले। युसीबू का माना है यानी उसको हासिल कर लेना, ठीक है, यानी इला दुनिया युसीबुहा, कि उसकी हिजरत हो दुनिया की तरफ कि उस दुनिया को हासिल कर ले। युसीबू का फाइल वो बंदा है जिसकी बात हो रही है, और हा जमीर जा रही है दुनिया की तरफ, क्योंकि लफ्ज दुनिया मुअन्नस है, इसीलिए मुअन्नस की जमीर इस्तेमाल हुई है। वमन कानत हिजरतुहु इला दुनिया, और जिसकी नीयत उसकी जिसकी हिजरत हो दुनिया की तरफ, युसीबुहा, कि उस दुनिया को हासिल कर ले, अविम्रअतिन यनकिहुहा, या किसी औरत की तरफ कि उस औरत से निकाह कर ले, फहिजरतुहु इला मा हाजरा इलैही, बस उसकी हिजरत उसी की तरफ है जिसकी तरफ उसने हिजरत की है। क्या मतलब कि उसकी नीयत यहां पर हिजरत से दुनियावी हुसूल है कि किसी औरत से निकाह कर ले या किसी दुनिया के किसी मनफा और फायदे को हासिल कर ले, तो उसकी इस नीयत की वजह से उसको उस हिजरत का सवाब मिलेगा या नहीं? क्या ख्याल है? सवाब नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि उसकी नीयत अल्लाह और उसके रसूल की रजा नहीं है, बल्कि उसकी नीयत क्या है? दुनियावी हुसूल और फायदे के लिए। अल्लाह के रसूल ने ये जो हदीस बयान फरमाई थी तो इसमें इसकी शरह में ये बात कही गई है कि नबी अलैहिस्सलाम ने जो हिजरत की थी मक्का से मदीना की तरफ, तो ये मक्का से मदीना की तरफ जो हिजरत थी उसमें उनका मकसद यही था ना, अल्लाह की रजा, कि अल्लाह राजी हो जाए और अल्लाह की हम सही से इबादत कर सकें, ठीक है। और जिस मक्का में हमें मुश्किलात हो रही हैं हमारे दीन पे चलने के हवाले से, तो मुश्किलात दीन के हवाले से खत्म हो जाएं, तो उनको उस नीयत का जाहिर सवाब भी मिलेगा। दूसरी तरफ एक शख्स था जिसको कहा जाता था, उसका नाम भी बड़ा, मुहाजिर उम्मे कैस, कि वो उम्मे कैस का मुहाजिर था, यानी उसकी नीयत, यानी उसने भी हिजरत की और उसकी नीयत कोई अल्लाह की रजा नहीं थी, बल्कि उसकी नीयत ये थी कि जी उम्मे कैस से निकाह कर लूं, उससे शादी कर लूं, तो वो उम्मे कैस की वजह से गया था, तो क्या उसको सवाब मिलेगा? नहीं, उसको सवाब नहीं मिलेगा। कानत हिजरत की तरफ है जमीर, जी हाँ, यानी नहीं, कानत हिजरत, इसको इस तरह कहेंगे कि कानत जो फेले नाकिस है, उस फेले नाकिस का इसम है हिजरतुहु, ठीक है, कानत का इसम है हिजरतुहु, तो वो तो बिल्कुल वाजे है ना, तो यहाँ पे जमीर की जरूरत ही नहीं है। क्या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा क्यों फरमाया? क्या उस वक्त कुछ लोग इसलिए भी हिजरत करते थे कि निकाह हो जाए? बिल्कुल, यानी उस वक्त भी, मतलब किसी की मुमकिन तो है ना कि यही नीयत हो, या क्यामत तक किसी भी ने अगर हिजरत करनी हो तो सबके लिए ये हदीस है कि जिसकी हिजरत से कोई भी नीयत हो उसको उसकी नीयत के मुताबिक ही सिला मिलेगा। अगर नीयत पहले गलत हो बाद में सही हो जाए, या पहले सही हो बाद में गलत हो जाए। अच्छा, जो आखिरुल अमर होगा उसी का एतबार होगा, जो उसने अगर अपनी नीयत सही कर लिया तो जाहिर है अब सही होगा, या पहले सही थी अब खराब कर लिया तो माना आखिरुल अमर खराब वाला है, तो उसका उसकी खराबी पर ही मुंतज होगा। वो सहाबी थे
इस वाले से ना हदीस है मुहाजिर उम्मे कैस के वाले से, इब्ने मसूद कहते हैं कि हम में एक शख्स था, उसने एक औरत को निकाह का पैगाम भेजा, जिस औरत का नाम था उम्मे कैस, तो उसने मना कर दिया यानी निकाह करने से, उस शख्स के साथ निकाह करने से मना कर दिया। हत्ता युहाजिरा, शर्त ये रखी कि हिजरत करो, ठीक है, तो उसने हिजरत की फिर उसके लिए निकाह करने के लिए। फहाजरा फतजव्वजा, उसने हिजरत भी की और उससे फिर शादी भी कर ली। फकुन्ना नुसम्मी ही मुहाजिरा उम्मे कैसिन, तो उसकी वजह से हम उसको कहते थे मुहाजिर उम्मे कैस, कि उम्मे कैस का मुहाजिर है, ठीक है। तो ये किस्सा आता है। बाकी इस वाले से उलमा ये कहते हैं बाकी फिर इस हवाले से ना कुछ उलमा का इख्तिलाफ है कि ये जो किस्सा है मुहाजिर उम्मे कैस, ये इन्नमल अमालु बिन्नियात वाली हदीस का सबब है या नहीं। बाज़ उलमा यही कहते हैं, शेखुल इस्लाम ने तैमिया वगैरह ने भी यही बात की है कि ये मुहाजिर उम्मे कैस वाला जो अमल हुआ था ना, जो उसने हिजरत की थी उम्मे कैस के लिए, उससे शादी करने के लिए, तो उसी सबब की वजह से अल्लाह के रसूल ने यह हदीस बयान फरमाई थी कि भाई हिजरत जिसकी जिस नीयत से होगी ना, उसको उसी के मुताबिक सवाब मिलेगा। अब मुहाजिर उम्मे कैस की नीयत उस औरत उम्मे कैस से निकाह करना था, ठीक है, अल्लाह की रजा नहीं थी, तो उसको अल्लाह की रजा की ना हो यानी अल्लाह की रजा और उसको सवाब नहीं मिलेगा इस हिजरत का, बल्कि उसकी नीयत तो उम्मे कैस से निकाह करना, तो उसको वही मिलेगा, ठीक है। तो बाज़ उलमा यही कहते हैं कि ये जो किस्सा है यही इस हदीस को बयान करने का सबब है। बाज़ उलमा ने इससे मना भी किया, इनकार भी किया कि यानी वो किस्सा अलग है और ये हदीस अलग है, लेकिन बहरहाल किस्सा जो है वो बहरहाल साबित है, ठीक है, और उससे ये मसला बिल्कुल हल भी होता है, निकलता भी है कि जिस शख्स की नीयत जिस भी तरह की होगी उसको उसी नीयत का सिला मिलेगा। हिजरत फर्ज थी उस वक्त, हिजरत फर्ज होती है जब यानी इंसान को, इंसान का उस जगह पे अमल करना दीन पर मुश्किल हो जाए, ठीक है, और उसके पास इस्तेआत भी हो वो जगह छोड़ने की, तो उस वक्त उस पर हिजरत फर्ज हो जाती है। और उस वक्त भी हिजरत फर्ज थी, फर्ज इसलिए थी क्योंकि अल्लाह ताला ने ऑर्डर दिया था कि अब मक्का से छोड़कर मदीने जाना है, तो वो भी फर्ज थी उस वक्त बिल्कुल। अरबिक में बीमा और अम्मा का क्या मतलब है? अम्मा का मतलब तो होता है यानी इसकी जब ये जो हरूफ मिलाए जाते हैं ना, तो उन हरूफ को अगर हम असल में देख लेना कि ये यानी असल का मतलब भी कि अगर हटाएं इनको पूरा पूरा हर्फ लें तो उससे माना समझ आ जाता है। अब अम्मा जो है ना वो असल में है अन मा, ठीक है, अन हर्फ जर और फिर मा, और अन मा का क्या मतलब होगा? किसके मुतालिक, अन मा यानी अन अय शयइन, किसके मुतालिक, कुरान में जैसे अम्मा यतसाअलून, ठीक है, यानी अन अय शयइन यतसाअलून, किसके मुतालिक सवाल करते हैं। और बीमा का मतलब होता है किसका सवाल था और, हाँ, बीमा का मतलब होता है किसी भी चीज के साथ, यानी बाहर फजर और आगे मा मौसूला, किसी भी चीज के साथ। जब लोग आते या जाते हैं आउट ऑफ कंट्री से, उनकी शादी होती है तो फिर उनका क्या मतलब, यानी इसमें बात जो है ना सारी नियत की हो रही है बात, यानी इसमें ये नहीं कहा जा रहा कि किसी दुनियावी हुसूल के लिए आप कोई जगह छोड़ नहीं सकते, ये नहीं इसमें कहा जा रहा कि कोई हराम हो गया वो काम, आपने किसी यानी खातून से शादी करने के लिए जाना है किसी दूसरे इलाके में, तो ये मतलब थोड़ी कि हराम है, यहाँ सिर्फ नीयत की बात हो रही है कि अगर आपकी नीयत सिर्फ ये है तो आपको आपकी नीयत के मुतालिक मिलेगा, यानी उसमें फिर आपको सवाब नहीं मिलेगा। आप जा सकते हैं बिल्कुल दुनियावी हुसूल के लिए भी जा सकते हैं, लेकिन उसमें फिर आपको सवाब नहीं मिलेगा, और ये सारा दुनियावी मामला है। और हिजरत वाला यहाँ पे बात उस वक्त होगी जब वो हिजरत कहते ही उसमें है जो यानी कुफर वाले इलाके को छोड़ना, ये बात भी इसमें जरूरी है कि वो कुफर वाला इलाका हो जिसको छोड़ा जा रहा है। अपने घर में दीन पर चलना मुश्किल हो जाए तो क्या किया जाए?
घर में तो बहरहाल फिर इस्लाह वाला मामला ही करना चाहिए, और बिल आखिर जब मुमकिन ही ना हो और बस औकात घर वाले निकाल भी देते हैं तो वहां पे जो बात है वो यही है कि फिर उसको छोड़ देना चाहिए। अल्लाह ताला और वसाइल अता करता है। पहले इस्लाह करनी है, बहुत ज्यादा इस्लाह और तकालीफ को बर्दाश्त भी करना है, लेकिन अगर निकाल दिया जाता है तो अंबिया के साथ भी ऐसा हुआ है, बिल्कुल निकान इस ईमान ये नहीं है तो अन माँ ये सवालिया है। जी हाँ ये सवालिया है। तो बहरहाल ये हदीस है, और इस हदीस को लाने का मकसद इमाम नसाई का इस लफ्ज से इस्तदलाल है। कौन से लफ्ज से इस्तदलाल होगा? इन्नमल अमालु बिन्निया, पहले लफ्ज से ये महल इस्तदलाल है कि तमाम अमाल का ताल्लुक नीयत से है, वो मुताल्लिक है नीयत के साथ। तो जब तमाम अमाल मुताल्लिक है नीयत के साथ तो वुजू भी अमल है और बतौर इबादत उसको लेना चाहिए, तो उसके लिए भी नीयत शर्त है, जरूरी चीज है। टाइम हो गया, चलिए इंशाल्लाह फिर कल पढ़ेंगे आके। कल छुट्टी क्यों, किस वजह से? परसों तो मेरे ख्याल होगी, कल तो नहीं होगी, यानी 9 और 10 मुहर्रम को शायद मुमकिन है, वल्लाहु आलम, उसका भी मुझे पता नहीं है।